जय हिंद स्टूडेंट, एज यू ऑल नो वी आर डीलिंग विद द चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. सो अंडर दिस चैप्टर वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट टू किंगडम्स, दैट इज किंगडम मोनेरा, किंगडम प्रोटेस्टा, एंड टुडे वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द किंगडम फंजाई. सो एज यू ऑल नो द फंजाई आर ग्रुप्ड इन अनदर किंगडम बिकॉज दे आर यूकैरियोटिक. फर्स्टली they are eukaryotic and they are both unicellular and multicellular also. If you talk about unicellular, so only yeast, the member of the fungi yeast is a unicellular organism, and rest of the fungi are multicellular. So let's start with the basic characteristic. So these fungi, they are abundant in distribution. You can find everywhere, okay, you can find everywhere. And next, they are heterotrophic. So heterotrophic, that means ki they do not manufacture their food, but they depend on others for their food. So under heterotrophic, these fungi can be parasitic, or it can be saprophytic, or they show symbiotic association. So if the fungi are parasitic, that means they live on host and they need a living host. They obtain their food from the host. Saprophytic fungi, they live on dead and decaying matter, so they obtain their nourishment from there. So here the host is dead in saprophytic fungi. Then the very important, they show symbiotic association, and this association is also known as mutualism. Mutualism means kya hota hai ki here the mutual cooperation is seen. That means the organism, they help each other, वो एक दूसरे की help करते हैं, okay? इसको हम symbiotic association भी कहते हैं. So we'll be discussing about lichen under this. Lichen, as you all know, it is the member which show symbiotic association. So lichen is formed by a two components, two organism you can say, that is fungus and algae. ये fungus और algae जो है वो मिल के वो ये दोनों आपस में एक association बनाते, they are very much closely associated and they depend on each other. इसी को हम बोलते हैं mutualism. So and they together make a lichen. ओके, सो द फंगस जो होता है, फंगल कॉम्पोनेंट होता है ऑर्गेनिज्म, उसको हम माइकोबियोंट बोलते हैं. ओके, माइको मीन्स होता है फंगस, ओके, एंड बियोंट मीन्स द ऑर्गेनिज्म, ओके, माइकोबियोंट. और इसकी स्टडी को हम माइकोलॉजी भी बोलते हैं, द स्टडी ऑफ फंगस. इन द सिमिलर वे एल्गी को हम फाइकोबियोंट बोलते हैं. नाउ दीज एल्गी एंड फंगस, दे लिव इन क्लोज एसोसिएशन. ओके, so as you all know, fungus are heterotrophic, but algae are autotrophic. So how they help each other, now the question is, so what happened, algae being autotrophic, it manufacture its food, so it provide food to the fungus, it provide food to the fungus. And what does then fungus do, fungus kis tarah algae ki help karega, so a fungus provide shelter to the algae, wo एल्गी को शेल्टर देता है. ओके, सो इन दिस वे दे बोथ विदाउट हार्मिंग ईच अदर, बिना किसी को नुकसान पहुंचाए, दे बोथ लिव इन म्यूचुअलिज्म. नाउ दीज लाइकेंस आर वेरी इंपॉर्टेंट एज दे आर ऑल्सो द पोल्यूशन इंडिकेटर. एज यू कैन सी लाइकेंस ग्रोइंग मैनी प्लेसेस, बट जब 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 पोल्यूशन का लेवल बढ़ जाता है, स्पेशली योर सल्फर डाइऑक्साइड गैस, अगर किसी एरिया में सल्फर डाइऑक्साइड का गैस का सल्फर डाइऑक्साइड गैस का कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाता है, एंड फंगस एंड लाइकेन इज ऑलरेडी गोइंग देयर, तो उस जगह से लाइकेन जो है वो डिसअपियर हो जाएगी, गायब हो जाएगी. विच वॉट शो कि नाउ देयर इज एन दिस देयर इज एन इंक्रीज इन द पोल्यूशन कंटेंट. So in that way, so that means we come to know that that lichen don't grow in polluted area. ये polluted area में नहीं grow करती हैं. And if the pollution, if the level of, if the sulfur dioxide gas level increases, then they disappear from that area, indicating
कि देयर इज़ अ पॉल्यूशन. सो इन दिस वे दे आर पॉल्यूशन इंडिकेटर ऑल्सो. नाउ अंडर सिम्बायोटिक एसोसिएशन वी विल डिस्कस वन मोर एसोसिएशन एंड दैट इज ऑफ माइकोराइजा. सो माइकोराइजा जो फंगस होते हैं वो माइकोराइजा जो है माइकोराइजा आर द रूट्स ऑफ हायर प्लांट. जो हायर प्लांट की रूट्स होती हैं स्पेशली आपके लेग्यूमिनस प्लांट्स आते हैं ये फंगस उनके साथ एसोसिएटेड रहता है. इट इज़ फाउंड इन द रूट्स ऑफ द हायर प्लांट फंगस. ओके एंड दीज फंगस जो दीज फंगस दे हेल्प इन द फिक्सेशन ऑफ नाइट्रोजन. अब ये किस तरह हेल्प करेंगे एक दूसरे की. द फंगस जो है इट टेक एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन एंड कन्वर्टेड इनटू नाइट्रेट फॉर्म. दैट इज द फॉर्म व्हिच इज व्हिच प्लांट्स कैन इजीली एब्जॉर्ब फ्रॉम द सॉइल. ओके सो वो यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है फ्री नाइट्रोजन को नाइट्रेट फॉर्म में चेंज कर देता है दैट फंगस. नाउ हाउ दिस दिस रूट्स हेल्प फंगस. सो रूट्स इन टर्न दे प्रोवाइड न्यूट्रिशन. दे प्रोवाइड वाटर एंड मिनरल न्यूट्रिशन टू द फंगस. फंगस को वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है. सो इन दिस वे दे बोथ हेल्प ईच अदर. सो दीज आर द टू एग्जाम्पल विच शो सिम्बायोटिक एसोसिएशन. नाउ देयर इज वन इम्पॉर्टेंट जीनस दैट इज ग्लोमस. ओके दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट जीनस. और ये इस जीनस के जो भी फंगस होते हैं दिस इज़ वन ऑफ द फंगस ग्लोमस. और इसमें जो भी ऑर्गेनिज्म इसके जीनस के होते हैं दे ऑल हेल्प इन द नाइट्रोजन फिक्सेशन. ओके नाउ लेट्स स्टार्ट विद द नाउ एज यू ऑल नो दिस द फंजाए आर क्लासिफाइड इंटू वेरियस कैटेगरीज. सो दिस क्लासिफिकेशन इज़ डन ऑन द बेसिस ऑफ थ्री कॉन्सेप्ट्स. तीन चीज़ें हमने बेसिस ली हैं क्लासिफिकेशन की. द फर्स्ट इज़ माइसीलियम, देन द सेकेंड इज़ फ्रूटिंग बॉडी एंड द थर्ड इज़ स्पोर फॉर्मेशन. दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज़ आज इन एग्जाम वॉट आर द बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ फंजाए. हाउ द फंजाए kingdom is classified into various categories. So these are the three points which you should remember, that is mycelium, fruiting bodies and spore formation. So now let's talk about the mycelium. What are the different types of mycelium which are present in different categories? So we'll be talking here because when we are discussing the different categories then we are using only terminology. Hum us samay sirf terminology use karenge. I will not explain you the meaning of that word. So here I am explaining you everything ki what is the meaning, what are the different terminologies are used while describing a particular category. Okay now if you talk about the types of mycelium hota kya hai. Pehle suppose this is an organism, ye ek fungi hai aur isme ye jo thread like structure aapko dikh raha hai, this thread like structure, this structure is known as hyphae. ओके ये फिलामेंटस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, दिस इज़ नोन एज हाइफी. और यही हाइफी जो हैं आपस में बहुत सारे हाइफी जब आपस में दे आर कनेक्टेड इंटरकनेक्टेड हो जाते हैं दे फॉर्म अ नेटवर्क टाइप ऑफ स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं माइसीलियम. सो माइसीलियम आर नथिंग, दे आर द डिफरेंट हाइफीज which are interconnected, which are connected to each other. ठीक है जो आपस में entangled हो जाते हैं या तो हम ये कह सकते हैं. So mycelium is the network of hyphae. Now one more thing you can see when you will see one mycelium in large view of one mycelium under microscope. हमें कभी कभी mycelium के अंदर बहुत सारे nucleus दिखते हैं that you can see. ये cytoplasm में बहुत सारे nucleus पड़े रहते हैं. इस तरह की माइसीलियम को, इस तरह की हम माइसीलियम को बोलते हैं सीनोसेटिक हाइफी या फिर कोनियोसेटिक हाइफी. ठीक है ये वी हैव टेकन वन माइसीलियम तो इसको हम हाइफी बोलेंगे, इट इज़ नॉट अ माइसीलियम. तो इस तरह की हाइफी को हम बोलेंगे सीनोसेटिक हाइफी बिकॉज मैनी न्यूक्लियस आर प्रेजेंट इन वन हाइफी. नाउ नेक्स्ट टर्म इज़ द एसेप्टेट. नाउ एसेप्टेट क्या होता है, जब हाइफीज जो हैं रेगुलर वॉल में प्रेजेंट हैं, मीन्स दे आर नॉट ओवरलैपिंग ईच अदर, इस तरह अगर प्रेजेंट हैं तो ऐसी कंडीशन को हम एसेप्टेट हाइफी बोलते हैं. एंड इफ़ दे आर प्रेजेंट
दे आर शोइंग क्रॉस वॉल्स, अगर एक दूसरे से क्रॉस कर रही हैं बहुत सारी हाइफीज, तो उसको हम बोलेंगे सेप्टेट माइसीलियम. इट इज ए सेप्टेट माइसीलियम बिकॉज ऑल द हाइफीज आर प्रेजेंट इन रेगुलर फैशन, दे आर पैरेलल टू ईच अदर, दे आर नॉट क्रॉसिंग ईच अदर. बट इफ दे आर शोइंग क्रॉस वॉल्स डिफरेंट हाइफीज, देन सच इज नोन एज सेप्टेट माइसीलियम. सो दिस इज द फर्स्ट क्राइटेरिया on the basis of which we have divided the different categories. Now next is let's talk about the now let's talk about the reproduction. Reproduction की अगर हम बात करें, okay, reproduction as you all know, reproduction जो है fungi में it exhibit three types of reproduction, that is vegetative, asexual and sexual. All the three types of reproduction is exhibited by fungi group. Okay, for first let's talk about vegetative. Vegetative reproduction की बात करें, so it is through fragmentation or fission or budding. So fragmentation में क्या होता है, the mature organism it breaks into different part, ठीक है, अलग अलग parts में टूट जाता है, and each part grow into a new fungus, न्यू फंजाई, न्यू ऑर्गेनिज्म. फिजन में ऑर्गेनिज्म जो हैं उनके न्यूक्लियस डिवाइड हो जाते हैं एंड फॉर्म टू और मोर देन टू टाइप्स ऑफ डॉटर सेल्स. बडिंग में स्मॉल आउटग्रोथ निकल आती है, एज यू कैन सी इन ईस्ट स्मॉल आउटग्रोथ निकल जाती आती है जो कि ग्रो करती है, एंड व्हेन दिस आउटग्रोथ बिकम मैच्योर इट डिटैचेस फ्रॉम द पेरेंट बॉडी एंड इट लिव इंडिपेंडेंटली. सो दिस यू ऑलरेडी नो अबाउट द वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन. सो नाउ एसेक्सुअल की बात करें, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें कोनीडिया पाए जाते हैं, कोनीडिया या इसको हम स्पोरेंजियोफोर्स भी बोलते हैं. ओके, दीज आर द एसेक्सुअल स्पोर्स विच आर प्रेजेंट इन फंजाई. और इसके अलावा देयर आर ए प्लानोस्पोर्स ऑल्सो, ये जो हैं ये ए प्लानोस्पोर्स जो हैं ये नॉन मोटाइल होते हैं, वी कैन से दीज आर नॉन मोटाइल. देन जू स्पोर्स आर ऑल्सो प्रेजेंट, दे आर मोटाइल स्पोर्स. सो दीज आर द स्पोर्स थ्रू विच सेक्चुअल रिप्रोडक्शन, ए सेक्चुअल रिप्रोडक्शन अकर इन फंजाई. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सेक्चुअल रिप्रोडक्शन. नाउ सेक्चुअल रिप्रोडक्शन एज यू ऑल नो, फॉर दिस द गैमीट्स आर रिक्वायर्ड, सो इट अकर थ्रू गैमीट फॉर्मेशन. अब इस सेक्चुअल रिप्रोडक्शन में तीन मेन स्टेप्स होते हैं, तीन स्टेप्स मेन होते हैं, प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी एंड देन मियोसिस. दीज आर द थ्री स्टेप्स, प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी एंड मियोसिस. ये तीन स्टेप्स होते हैं सेक्चुअल रिप्रोडक्शन में. फर्स्ट लेट्स, अब इसमें होता कैसे है, हाउ इट अकर्स, व्हाट हैपन टू डिफरेंट स्टेन्स फंजाई, डिफरेंट स्टेन्स के फंजाए, या फिर हम कह सकते हैं कि ऐसे फंजाइज जिनको जिनका जीनोटाइप, जिनके जीन्स अलग अलग होते हैं, वो दो फंजाइज एक साथ आते हैं, दे कम इन कॉन्टैक्ट. ओके, ये दोनों फंजाइज मोटाइल भी हो सकते हैं और नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं. आफ्टर दैट व्हेन दीज टू कम इन कॉन्टैक्ट, तो इनकी जो वॉल होती है वो फ्यूज कर जाती है एंड सच स्ट्रक्चर इज नोन एज प्लाज्मोगैमी. सो फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म, ये जो अंदर के कंटेंट होता है जिसको हम प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, ये फ्यूज कर जाता है द वॉल, ये वॉल जो होती है वो डिजॉल्व कर जाती है और हमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर मिलता है, और इस फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म को हम बोलते हैं प्लाज्मोगैमी. नाउ प्लाज्मोगैमी इज ओवर. नाउ इस प्लाज्मोगैमी में द न्यूक्लियस आर देयर बट दे आर नॉट फ्यूज, सो इट इज़ अ टाइप ऑफ स्ट्रक्चर विच कंटेन टू न्यूक्लियाई. सच टाइप ऑफ स्ट्रक्चर इज नोन एज डाई कैरियन, और इसको हम डाई, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, द स्टेज वेयर टू न्यूक्लियाई आर प्रेजेंट इन वन सेल, सो दैट इज़ नोन एज डाई कैरियन. नाउ इसके बाद क्या, और ये फेज जो है ये अनफेवरेबल कंडीशन में रहता है, कुछ समय तक ये फेज मेंटेन रहता है, और इस फेज को हम बोलते हैं डाई कैरियो फेज. मीन्स फॉर सम टाइम्स दिस फेज इज मेंटेन्ड लाइक दिस ओनली, डाई कैरियन ही प्रेजेंट होते हैं. आफ्टर दैट व्हाट हैपन, दीज टू न्यूक्लियस दे फ्यूज, जिसको हम बोलते हैं कैरियोगैमी. व्हाट इज कैरियोगैमी, द फ्यूजन ऑफ टू न्यूक्लियर या न्यूक्लियाई, द फ्यूजन ऑफ टू न्यूक्लियाई इज नोन एज कैरियोगैमी. नाउ आफ्टर कैरियोगैमी वंस द फ्यूजन अकर, नाउ अ जाइगोट इज फॉर्म्ड. अब ये जो जाइगोट बना, इसमें क्रोमोजोम्स नंबर्स डबल होंगे, दैट इज 2n
एज यू ऑल नो एंड वी ऑल नो जो फंजाई होते हैं फंगल बॉडी जो होती है दैट इज़ हैप्लॉइड इन नेचर, ठीक है, इट इज़ नॉट डिप्लॉइड. तो इसके लिए क्या होगा, यहाँ पे मियोसिस होगा जिसको हम रिडक्शन डिवीजन भी बोलते हैं. दिस इज़ द फर्स्ट, दिस इज़ द थर्ड स्टेप. मियोसिस से क्या होगा, हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म जो हैं दे विल बी फॉर्म्ड एंड दीज हैप्लॉइड हैप्लॉइड सेल्स विल बी फॉर्म्ड आई वुड से एंड दीज हैप्लॉइड सेल्स विल ग्रो टू फॉर्म हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म दैट इज़ योर फंजाई. नाउ वन मोर थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू इन दिस कि जो फंगल सेल वॉल होती है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और ये जो फंगल सेल वॉल होती है ये एक मटीरियल की बनी होती है. दिस मटीरियल इज़ नोन एज किटिन और काइटिन भी इसको बोलते हैं, चिटिन और काइटिन. इट इज़ स्पेल्ट डिफरेंटली, प्रोनाउंस डिफरेंटली. इसको चिटिन भी बोलते हैं और काइटिन भी बोलते हैं. अब इसका कॉम्पोजिशन क्या होता है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये बनी होती है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, ये इसका केमिकल कॉम्पोजिशन है द सेल वॉल इज मेड अप ऑफ. नाउ वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि जो फंजाई होती हैं दे आर यूजुअली मल्टी सेलुलर बट ओनली वन फंजाई इज देयर दैट इज यूनिसेलुलर. और वो कौन सी फंजाई, ईस्ट. ईस्ट को हम ब्रियर्स और बेकर्स ईस्ट भी बोलते हैं. ओके, द कॉमन एग्जाम्पल इज सैक्रोमाइसिस सेरेविसी. और ब्रूअर्स और बेकर्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि इट इज़ ईस्ट इज़ यूज्ड इन द प्रोडक्शन ऑफ बियर आल्सो, इसीलिए ब्रूअर्स ईस्ट बोलते हैं. एंड आल्सो इन द प्रोडक्शन ऑफ बेकरी प्रोडक्ट, दैट इज़ व्हाई इट इज़ नोन एज बेकर्स ईस्ट. ओके, सो दिस इज़ द अबाउट द रिप्रोडक्शन. नाउ नेक्स्ट क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन इज़ योर स्पोर फॉर्मेशन. नाउ इसमें जो स्पोर्स होते हैं दे आर ऑफ थ्री टाइप्स. तीन तरह के स्पोर्स हमें मिलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, दैट इज़ आइसोगैमस और एनआइसोगैमस और ऊगैमस. ये तीन तरह के स्पोर्स होते हैं. आइसोगैमस इफ़ यू टॉक अबाउट, इसमें जो स्पोर्स होते हैं दे आर मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर. फंक्शन एंड मॉर्फोलॉजिकली ये दोनों सिमिलर स्पोर्स होते हैं. सच टाइप ऑफ स्पोर्स आर नोन एज आइसोगैमस. इन एनआइसोगैमस द स्पोर्स आर डिफरेंट. Both the spores they are morphologically different as you can see in the figure. So such type of spores are known as anisogamous. And the third is oogamous. So in this what happened, the two it is very a different type of spore formation here occur, a different type of sexual reproduction in which the male, this is the male member, it is small and it is motile. ये मोटाइल होता है और ये छोटा होता है एज़ कम्पेयर टू फीमेल. दिस इज़ अ फीमेल. और ये दोनों आपस में फ्यूज करके जाइगोट बनाते हैं. ओके, नाउ द थर्ड क्राइटेरिया इज़ फ्रूटिंग बॉडीज़. नाउ अलग अलग कैटेगरीज़ में अलग अलग फ्रूटिंग बॉडीज़ प्रोड्यूस होती हैं, दैट वी आर गोइंग टू स्टडी इन डिटेल जब हम डिटेल में पढ़ेंगे. सो द इफ़ यू टॉक अबाउट फाइकोमाइसोटिस, इसमें स्पोरेंजियम बनता है. स्पोरेंजियम इज़ अ टाइप ऑफ फ्रूटिंग बॉडी. फ्रूटिंग बॉडी क्या होता है, इट इज़ अ टाइप ऑफ स्ट्रक्चर जिसके अंदर या ऊपर स्पोर्स होते हैं. ओके, ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है. सपोज दिस इज़ अ फ्रूटिंग बॉडी, तो या तो इसके ऊपर स्पोर्स प्रेजेंट होंगे तो हम बोलेंगे एक्सोजेनस फॉर्मेशन ऑफ स्पोर्स. और अगर फ्रूटिंग बॉडी जो है वो उसके अंदर स्पोर्स हैं तो उसको हम बोलते हैं एंडोजेनस प्रोडक्शन ऑफ स्पोर्स. तो फ्रूटिंग बॉडीज़ भी अलग अलग होती हैं, लाइक स्पोरेंजियम, एस्कोकार, बेसिडियोकार. इन फाइकोमाइसिटिस यू विल फाइंड स्पोरेंजियम, इन एस्कोमाइसिटिस एस्कोकार्प, एंड इन बेसिडियोमाइसिटिस बेसिडियोकार्प्स. दीज आर द नेम ऑफ फ्यू फ्रूटिंग बॉडीज ऑन द बेसिस ऑफ विच वी हैव डिवाइडेड डिफरेंट कैटेगरीज. नाउ इन नेक्स्ट लेक्चर वील बी स्टडिंग अबाउट ऑल द कैटेगरीज इन डिटेल. What are the important characters on the basis of which they are divided? Okay, so we'll be going to study in detail in our next lecture. So this is all for about the general characteristic of kingdom fungi. So that is all for today. Thank you.